हाय, आई एम डॉक्टर सुकेशनी किवारे, ओम डेंटल केयर से। अगर आप अपने टीथ ग्राइंड कर रहे हैं तो कस्टम माउथ गार्ड से अपने टीथ को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ये जॉ पेन और टूथ डैमेज से बचाता है। ज्यादा जानकारी के लिए अपने डेंटिस्ट से जरूर कंसल्ट कीजिए। विजिट योर डेंटिस्ट नाउ।